Yeah. अभी जो है ना तकरीबन जो लास्ट वाला होना वो 17 प्रो इंशाल्लाह ठीक है। कमिटमेंट चाहिए, थोड़ी हार्ड वर्क और इंशाल्लाह होगा। ठीक है, तैयार हो सब? वेरी गुड। अस्सलाम वालेकुम यार, फ्रेश रहो, अपने चेहरे फ्रेश रखो। इंशाल्लाह आज का ये जो टेस्ट है हम पहले भी दे चुके हैं, कोई इतना इशू नहीं है। अपना जो कैपेसिटी है वो 100% दो, जितना जो अच्छा है उतने अच्छे तरीके से इसको जो है कंप्लीट करो। और बाकी ये है कि माइंड में मत सोचो कि क्या होगा क्या नहीं होगा, ये सिर्फ एक टेस्ट होता है कि ताकि आपकी जो इम्प्रूवमेंट आए, आपके अंदर इम्प्रूवमेंट चाहिए, तो इंजॉय करके अच्छे तरीके से करो। बाकी सबने अच्छा अपना बेस्ट देना है। बाकी थैंक यू सो मच। No. बहुत अच्छे 18-3 बहुत अच्छे जियो 18-5 पे रोका, उन्होंने 18-5 पे रोका है। बहुत अच्छे 18-8 Boys. शाबाश बॉयज, बहुत अच्छे यार।
है।